हेलो गाइस, सो आज मैं आपके लिए एक और अनबॉक्सिंग वीडियो लेके आई हूँ, जिससे कि मैंने कम्युनिटी की पोस्ट पे करी थी कि मैं अनबॉक्सिंग लाने वाली हूँ। तो अभी मैं अनबॉक्स करूँगी एक डॉल। तो मैं एक डॉल अनबॉक्स करने जा रही हूँ आज। तो चलो देखते हैं कौन सी डॉल है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए मैंने एक क्यूट सी एक सिम्बा डॉल बाय की है। तो इसको आप देख सकते हैं। मैंने आपको इसका रेट इसका प्राइस है 200 रुपीज़ में। 200 रुपीज़ में मैंने इसको परचेज़ किया। तो आप भी ले सकते हैं इसको, अगर आपको चाहिए। अगर आपको परचेज़ करनी है तो आप इसको 200 रुपीज़ में फ्लिपकार्ट पे इजीली परचेज़ कर सकते हैं। तो गाइस अब चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं, क्योंकि मुझे बहुत क्यूट लग रही है। एंड मैं आपको पहले इसको दिखा देती हूँ एक बार, क्योंकि ओपन करने से पहले मैं आपको शो कर देती हूँ। तो आप देख रहे हैं ये बहुत अच्छी डॉल है। आपने इसको देख ही लिया होगा। अब हम इसको ओपन करते हैं, ठीक है। तो चलो गाइस, ये मैंने पहले ही मम्मा से ओपन करा ली थी, क्योंकि फिर मैं ओपन नहीं कर पाती ना। तो चलो फिर ओपन करते हैं। ये देखो गाइस, वाव। तो गाइस आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छा है। तो आप देख सकते हो ये बहुत अच्छा है। तो आप इसको देख सकते हैं कितनी क्यूट डॉल है, मुझे बहुत क्यूट लग रही है। ये देखिए इसके छोटे छोटे हैंड्स हैं। एंड इसके शूज भी आप देख सकते हैं। अच्छे है ना गाइस। वाओ गाइस, इसके छोटे से बेबी जैसे पैर है, कितने क्यूट है ना गाइस। बहुत क्यूट है इसके तो पैर छोटे। तो गाइस इसके फीट्स बहुत क्यूट हैं एंड इसके शूज़ भी बहुत क्यूट हैं। एंड गाइस आप देख सकते हैं इसने एक टॉप पहना है जो बहुत क्यूट है। देखिए गाइस इसमें फ्लावर्स बने हुए हैं। देखिए कितने अच्छे फ्लावर्स हैं। एंड गाइस ये मुझे इसका टॉप बहुत अच्छा लग रहा है, देखो। और एक छोटी सी इसने शॉर्ट्स भी पहनी है, छोटी एंड मुझे बहुत क्यूट लगी। एंड गाइस देखिए इसके यहाँ पे ब्लश भी है, थोड़ा सा यहाँ भी है। एंड ये इसकी आईज है ब्लू। एंड गाइस इसके हेयर्स बहुत शाइनी है एंड मुझे बहुत अच्छे लगे, क्योंकि ये ब्लॉन्ड कलर के हैं। तो आप देख सकते हैं इसके आईब्रोज भी बहुत क्यूट हैं। आप इसके लिप्स तो देखिए बहुत ज़्यादा पिंक है, पिंक इसके बहुत क्यूट लिप्स हैं। एंड इसके बहुत अच्छी ब्राउन कलर की आईब्रोज हैं, बहुत क्यूट है ये। इसको एक बार देखो तो बिल्कुल इसको अगर एक बार देखो तो इसको मन तो करता है हमेशा देखते ही रहो, कितनी क्यूट है ये। तो गाइस मैं आपको दिखाती हूँ इसकी लेग्स भी दिखा लेती हूँ आपको कि इसके ईयर्स भी बहुत क्यूट। ये बहुत क्यूट है एंड मुझे बहुत ज़्यादा क्यूट लगी। तो गाइस अब मैंने इसको देख लिया एंड गाइस अब मुझे बहुत क्यूट लगी। एंड ये मूव भी करती है ऐसे, एंड ये इसके हैंड्स ऐसे भी मूव करते हैं, देखिए। अब मैं इसको यहाँ बिठा देती हूँ। तो अभी इसको मैंने बिठा दिया है। तो गाइस ये बहुत क्यूट डॉल है। तो इसके बाद हम बॉक्स करेंगे इसकी एक्सेसरीज। तो चलो निकालते हैं। तो गाइस ये देखो इसमें मैंने ना एक कॉम भी रखी है। देखो इसमें कॉम भी है, मैंने नहीं रखी मतलब, क्योंकि ये इस पर एस लिखा है पीछे, क्योंकि सिम्बा डॉल है ना तो उसका एस लिखा है इसमें। तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो अभी आप फिर से देख लीजिए इसको एक बार, बहुत अच्छी है, इसका एक बार रिव्यू लीजिए। अच्छा है ना गाइस। तो मैं इसको ऐसे निकाल के दिखाती हूँ आपको। दूसरा भी है मेरे पास कॉम, इस पे भी ऐसे लिखा है। एंड इसके बाद आता है ये
हेयर ड्रायर, तो मैं इसको निकालती हूँ। एंड गाइस मैंने हेयर ड्रायर भी आपको दिखा देती हूँ। तो बहुत अच्छा है एंड क्यूट है। इस पर भी ऐसा है, इसकी हर एक चीज़ पे ऐसा है, बस इस बैग को छोड़ के। देख लीजिए इस पर नहीं लिखा है। एंड इतना क्यूट बैग है गाइस। किसी भी मैंने जो जितनी भी डॉल्स ली है ना गाइस, उसमें से मुझे ऐसा बैग कभी नहीं मिला उनके साथ। एंड ये मेरी ऐसी छोटी डॉल्स के साथ तो हमें इतने ज़्यादा बैग्स नहीं मिलते हैं। हमें बड़ी बड़ी जो मम्मा डॉल्स होती हैं उनके साथ तो मिल ही जाते हैं ईजली। तो गाइस जैसे कि देख सकते हैं आप, तो अब मैं इसको कॉम करूँगी। तो इसकी हेयर्स थोड़ी ख़राब हो गई है ना मेरी डॉल की, तो मैं इसको कॉम से करूँगी। तो पहले तो मैं आपको दिखाने वाली हूँ, ऐसे कि नहीं कि मैं डायरेक्ट इसको कॉम करूँगी। तो आपको शो कर देती हूँ एक बार, ठीक है। ये देखिए गाइस, ये एक बैग है, ये एक ब्रश है एंड ये कॉम है एंड ये एक हेयर ड्रायर है। तो गाइस चलो टेस्ट करते हैं। ये पहले वाले से मुझे अच्छा लग रहा है, मेरे पास पहले था ना, मुझे उससे बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छी है, बहुत अच्छी ड्रेस है इसकी। तो चलो अब हम ऐसे इसको कॉम करते हैं। अच्छी लग रही है मुझे अपनी डॉल। मुझे तो अपने कॉम से कर रही हूँ मैं, अपने ये वाला जो इसका कॉम है मैं इससे कर रही हूँ। ब्रश से तो ब्रश से भी एक बार मैं ट्राई करने वाली हूँ। वाओ अच्छा लगा मुझे तो। एंड अब दूसरे ब्रश से भी कर लेते हैं एक बार। ब्रश से भी अच्छा होता है। तो गाइस अभी मैं इसको ऐसे कर लेती हूँ एंड उसके बाद हम देंगे अपनी डॉल को ये बैग। कितनी क्यूट लग रही है। तो गाइस इसके आप देख सकते हैं बहुत सारी हमारे पास, इसके पास 4 एसेसरीज आई थी एंड मुझे बहुत क्यूट लगी। बट गाइस जो मैंने ऑर्डर कर रहा था उसमें गाइस वैसे तो ये इसका एक टी सेट था, बट मुझे तो ये मिला है इसके साथ। तो अब आप देख लीजिए इसको, ये देख लीजिए आप एक बार। अच्छा है ना गाइस। तो गाइस अगर आपको इसका एक और सरप्राइज वाली वीडियो आने वाली है जो अनबॉक्सिंग ही होने वाली है, तो मैं उससे ये 2 अनबॉक्सिंग्स करने वाली हूँ। तो गाइस वो वीडियो कभी भी आ सकती है, क्योंकि मुझे नहीं पता, क्योंकि वो मेरा जो सेट है दूसरा अनबॉक्सिंग करने का, तो वो कब आएगा तो अभी मुझे नहीं पता है। तो जब वो आ जाएगा तो मैं अनबॉक्स करूँगी। मैं पक्का तो नहीं बता सकती हूँ कि डेट कौन सी है उसकी आने की, तो मैं उसी दिन अनबॉक्स करूँगी। बट जब आए वो आ जाएगा तो फिर आपको अनबॉक्सिंग तो मिल ही जाएगी, है ना गाइस। एंड इसके शाइनी हेयर्स मुझे बहुत अच्छे लगे। तो गाइस अब टाइम है बाय करने का, तो मैं बाय करती हूँ आपको। तो गाइस मेरी डॉल भी आपको बाय करेगी। तो गाइस बाय बाय। एंड मेरी डॉल भी आपसे बाय बाय करने के बाद एक और बात कहेगी। तो चलो अब मेरी डॉल आपसे कुछ कहेगी। मेरी डॉल को कुछ कहना है आपसे, बोल दो गाइस। हाय गाइस, तो मेरा नाम मैं सोचने वाली हूँ। मैं पूछ गाइस वैसे आप बता सकते हो मेरा नाम क्या हो सकता है? और वैसे मुझे क्या आप मुझे एक नेम दोगी? क्या वंशिका, आप क्या मुझे एक नेम देंगी? ओह बिल्कुल, ऑफ कोर्स। मैं आपका नाम अलीना रख दूँ? या अलीना गाइस मेरे को आप अलीना बोलना, मुझे गर्ल अच्छा नहीं लगता। तो ना गाइस अभी बाय बाय एंड टेक केयर एंड हैव अ नाइस डे। और गाइस आपको पता है कि ना मेरे ना जो चैनल है ना, इसको लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को क्लिक करिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।